धूप में सूखता आम का पौधा तड़प रहा था। एक छोटी चिड़िया रोज नदी से पानी लाकर उसे बचाती रही। समय बीता, पौधा पेड़ बना। चिड़िया ने उस पर घोंसला बनाया, मीठे आम खाए, अंडे दिए। एक दिन तेज आंधी आई, बिजली गिरी और पेड़ जलकर राख हो गया। घोंसला और अंडे भी खत्म हो गए। अगली सुबह राख के बीच से नया पौधा उग आया, पर चिड़िया की आंखों में आंसू थे। लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।